मौसम में आ रहे अचानक बदलाव के कारण शहर में वर्तमान समय में वायरल फ्लू काफी तेजी से फैल रहा है। रोजाना जिला अस्पताल की ओपीडी में 600 से 700 मरीज पहुंच रहे हैं, जिनमें सर्दी, खांसी और बुखार आने के लक्षण पाए जा रहे हैं। बताया गया है कि यह लक्षण वायरल फीवर के हैं। इसके लिए मरीजों को कोविड गाइडलाइन के नियमों का सख्ती से पालन करना चाहिए और अनिवार्य रूप से मास्क लगाना चाहिए। यदि हम सब वायरल फीवर को लेकर सतर्क रहें और मास्क अनिवार्य रूप से लगाएं, तो शहर में तेजी से फैल रही यह बीमारी को विराम मिलेगा। वहीं यदि डॉक्टर की माने तो वायरल फीवर से ग्रसित इंसान को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में जाना चाहिए और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार दवाइयां लेनी चाहिए। निश्चित रूप से वर्तमान समय में फ्लू, सर्दी, खांसी, बुखार के मरीज ज़्यादा आ रहे हैं, जो कि एक वायरल इन्फेक्शन है। और यदि हम अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए कृपया दूरी बनाए रखें, जो हम लोग कोविड प्रोटोकॉल बोलते थे। संभव हो तो मास्क का उपयोग करें, भीड़ भाड़ स्थानों से बचें। और यदि ऐसी कोई तकलीफ़ होती है, सर्दी, खांसी, बुखार, तो नज़दीक के अस्पताल में जाएं और वहाँ स्वास्थ्य लाभ। लगभग अभी विक्टोरिया अस्पताल की ओपीडी में 600-700 मरीज पर डे ओपीडी में आ रहे हैं, जो विभिन्न प्रकार के वायरल फ्लू ज़्यादा है।